अबिका समय सीजन चेंज हो केते वर्षा केते खरा तो बॉडी मेटाबॉलिज्म प्रोसेस भी ठीक से अनुसार चेंज हो तो बहुत लोगों पाखे थंडा काश ज्वर ये सब समस्या देखा दूची आपण मेडिसिन खाइबा सांगे मुझे गोटे होम रेमेडी कहूँ आपण हल्का उषुम पानी रे गोटे चामच लेंबू और गोटे चामच महू मिसेकी दिन को 3 बार खाइबे 3 बार खाइबा द्वारा आपण को कौन है ना नाकरे जदि नाजल कोडी ब्लॉक थिबो किबा थ्रोट पेन एभली समस्या को दूर करि थाए तो आपण एटा ई रेमेडी को आपण फॉलो करि परबे पर्सनली मु ई रेमेडी को फॉलो करे। जय जगन्नाथ।